Hello, dear students. I'm going to record a lecture on the analysis, the poem Lady of Shalott by Tanition. The Lady of Shalott was written in 1832. It is a lyrical ballad. The ballad means which a song type poem written in the style of a dancing form, inspired by the 13th century Italian short prose text Donna di Escalata. The poem tells the tragic story of Ellen of Pastolet, and first it was published in 1833 in 20 stanza. Later it was revised and republished in 1842 in 19 stanzas and 4 part. In this poem, in first part, Tanition narrates about the description of Camelot, where this poem taken place. In first stanza, on either side the river lie long field of barley and rye. जब पोएम ओपन होती है तो कैमलोट जो जगह है जहाँ पे सेट हो रही है ये उसके पास में एक नदी है और उसके पास में बहुत सारे खेत हैं लॉन्ग फील्ड ऑफ बार्ले एंड राई जिनमें जौ की फसल उगी हुई है और जो काफ़ी दूर तक एक ही फसल दैट क्लोथ द बोल्ड मीट द स्काई इतने बड़े खेत हैं फसल उगी हुई है जैसे कि वो ऐसे दिखते हैं जैसे दूर तक अगर देखते हैं जहाँ जो हमें लगता है कि आसमान जैसे ज़मीन पर रखा हुआ हो या जो फसल है जो वो आसमान से मिल रही है क्योंकि जब भी हम दूर की तरफ देखेंगे ज़मीन को तो ऐसे लगता है जैसे आसमान नीचे रखा होता है इन द सेम पोजिशन द ऑथर रिप्रेजेंटेड द सीनरी द नेचुरल सीनरी of that site and through the field that road runs by to many toward Camelot. उसके पास में एक रोड भी निकल रहा है जिससे लोग आते जाते हैं और उसके पास में कैमलेट टावर है कैमलेट बिल्डिंग का नाम है कैशल का नाम है जहाँ पे लेडी ऑफ शार्लोट रहती है द येलो लीफ वाटर लिली द ग्रीन सीथ डैफोडिल्स कुछ लिली के फ्लावर्स हैं उनमें पीली पत्तियां हैं और कुछ डैफोडिल्स के फ्लावर्स है ट्रेम्बल इन द वाटर चिली राउंड अबाउट द शार्लोट और वहाँ पे ठंडा मौसम सा है वाटर बह रहा है ठंडा सा और शार्लोट जो लेडी है जो इस कैसल में रहती है विलोज वाइट एंड एस्पन शिवर वहाँ पे कुछ विलोज के पेड़ हैं जो सफ़ेद कलर के दिख रहे हैं ईदर दे आर कवर्ड बाय द स्नो और दे आर वाइट देयर आर ऑल्सो द सम सेकेंड काइंड ऑफ द ट्रीज एस्पेंस मतलब जो दूसरे टाइप के ट्री होते हैं द सनबीम showers break and quiver in the stream that runneth ever by the island in the river के पास में आइलैंड के एक रिवर है जो बह रही है और उस पे सनलाइट पड़ती है जब और चमकती है मीन्स द स्ट्रीम द रिवर इज शाइनिंग ड्यू टू द सनलाइट which is flowing near the island flowing down to Camelot और कैमलोट के पास यानी बिल्डिंग के पास से एक रिवर बह रही है four grey walls and four grey towers overlook a space of flowers कि कैमलोट के पास में 4 दीवारें हैं यानी 4 बिल्डिंग हैं चारों तरफ से ओवरलुक स्पेस ऑफ फ्लावर्स उनके पास में बहुत सारे फूल लगे हुए हैं एंड द साइलेंट आइगल एम्बोवर द लेडी ऑफ शार्लोट और वहाँ पे एकदम शांत है वो झील बह रही है और शांति है उस टावर में जहाँ पर वो रहती है और वो ग्रे वॉल्स दैट मीन्स द बिल्डिंग इज सो ओल्ड दैट इट इज लुकिंग द ग्रे एंड देयर आर 4 टावर्स underneath the bearded barley the reaper reaping late and early hears her evil chanting cheerily और जो किसान लोग हैं जो वहाँ पे फसल काटने के लिए आते हैं अंडरनीथ द बियरले वाले वहाँ पे जौ की बहुत सारी फसल है जौ के खेत जैसा कि पहले स्टेज में दिया था दैट देयर आर सो ओपन एंड वाइड फील्ड्स दोज वांट टू मीट द स्काई द रीपिंग रीपर लेट एंड अर्ली जो किसान लोग हैं जो रीपर है जो काटने के लिए आते हैं फसल को कभी जल्दी कभी लेट तक काटते हैं जैसे गांव में किसान लोग खेतों में काम करते थे डोंट हैव एनी फिक्स टाइम दैट व्हेन दे हैव टू वर्क हियर्स हर ईविल चैटिंग चेयरली उन्होंने बहुत बार उसके सॉन्ग को सुना है किसके सॉन्ग को लेडी ऑफ शार्लोट जो महिला वहां पे रहती है उसके गाने को लाइक एन एंजल सिंगिंग क्लियरली और वो ऐसे गाती जैसे कोई एंजल बहुत साफ साफ गाना गा रहा हो ओवर स्ट्रीम ऑफ द कैमलोट और वहां पे पास में ही नदी बह रही है तो ऐसे लगता है जैसे कोई ऊपर से गाना गा रहा हो कैमलोट के कैमलोट इज द नेम ऑफ बिल्डिंग piling the sheaves in Pharaoh's eyrie beneath the moon the reaper weary listening whisper it's fairy the lady of Shalott और जो किसान लोग हैं वो आके काम करते हैं थक जाते हैं वहाँ काम करके और वहाँ पर उस गाने को सुनते रहते हैं लेडी ऑफ शार्लोट के द सेकेंड पार्ट इन द सेकेंड पार्ट no time hath
शी टू स्पोर्ट एंड प्ले, उसके पास कोई समय नहीं कि वो कब खेलेगी, कब इंजॉय करेगी। अ चार्म्ड बेब शी वीव्स ऑलवेज, और वो सब दिन क्या करती रहती है, सिर्फ एक बेब, ये जो मिस्टेरियस वेब है, एक जाल सा बुनती रहती है। अ कर्स इज ऑन हर इफ से स्टे, उसने एक कहावत सुनी हुई है, यानी कि एक ऐसी मिस्टेरियस चीज सुनी हुई है कि उसके ऊपर अभिशाप है, कर्स लगा हुआ उसे। अ कर्स इज ऑन हर इफ से स्टे हर वीविंग ईदर नाइट और डे, जैसे वो जिस जाल को बुन रही है, और अगर वो बुनते हुए रुकेगी, to look down to Camelot, या उस बिल्डिंग, उस कैमलोट से नीचे किसी को देखेगी, she knew not what the curse may be, उसे नहीं पता क्या हो जाएगा, क्या अभिशाप है, क्या बुराई हो जाएगी जब वो नीचे की तरफ देखेगी। therefore she wept steadily, और ऐसे वो लगातार बड़ी मेहनत से उसको बुनती रहती है। therefore no other care has she, इसके अलावा और वो किसी चीज की केयर नहीं करती है। the lady of Shalott, शी लिव्स विद लिटिल जॉय ऑफ फियर, वो थोड़े से आनंद और डर के साथ जीती है। ओवर द वाटर रनिंग नियर, जिसके पास में एक नदी बह रही है। द शी बिल टिंकल्स इन हर ईयर बिफोर हर हैंग्स अ मिरर क्लियर, और उसके पास में एक बड़ा सा शीशा लगा हुआ, मिरर लगा हुआ है, जिसपे वो सब बाहर का देखती है। रिफ्लेक्टिंग टॉवर्ड कैमलोड, जिसमें टॉवर के बाहर का सब कुछ रिफ्लेक्ट होता है। एंड एज द मैजिक वेव शी रील्स, वो जैसे जैसे जादुई उस वेव को बुनती रहती है, शी सीज द सेवरली विलेज चिल्स, तो गांव से लोग जो भी वहां से निकलते हैं उन्हें वो देखती रहती है। एंड द रेड क्लॉक्स ऑफ मार्केट गर्ल्स पास ऑनवर्ड फ्रॉम शार्लोट, जो भी गर्ल्स वहां से निकलती हैं लाल या जैसे भी कपड़े पहने, जो मार्केट के लिए लोग जाते हैं, क्योंकि पहले स्टेंजा में दिया हुआ है कि उसके पास से ही, कैमलोट के पास से ही एक रास्ता जो गुजरता है, तो ऐसे वो उन लोगों को बाहर देख सकती है। यानी कि शी हैज अ कर्स दैट शी कांट लुक डाउन बिकॉज she was cursed. If she will look outward from the Camelot, from the building, from the castle, she will be cursed. कि उसे अभिशाप लग जाएगा अगर वो बाहर किसी को अपनी नजरों से देखेगी। She can watch only the people who are passing from the road in the mirror. Sometimes a troop of damsels lays, कभी कभी पूरा समूह निकलता है लोगों का, लड़कियों का, डैमजल्स का। एंड अ बोट ऑफ एन अम्बलिंग पैड, समटाइम्स अ कर्ली शेफर्ड लैड, कभी कोई लड़का निकलता जिसके घुंघराले बाल होते हैं, और लॉन्ग हेयर्ड पेज इन क्रिम्शन क्लैड, जिसके घुंघराले बाल हैं, क्रिम्शन कलर के हैं। गोच बाई टॉवर्ड कैमलोट, जो उस टॉवर के, कैमलोट के टॉवर से होते हुए जाता है। एंड समटाइम थ्रू द मिरर ब्लू द नाइट्स कम राइडिंग टू एंड टू, कभी वो देखती है कोई नाइट गुजर रहा है जिसके नीले कलर कपड़े पहने हुए हैं और वो शीशे में दिखते हैं। शी हैथ नो लॉयल नाइट एंड ट्रू द लेडी ऑफ शार्लोट, वो किसी भी लॉयल या किसी भी नाइट को नहीं जानती है। बट इन हर बेब शी स्टिल डिलाइट्स, लेकिन वो जो जादुई वाला जो वेब है उसको बुनती रहती है और खुश होती रहती है। टू वीव द मिरर्स मैजिक साइट फॉर ऑफ एंड थ्रू द साइलेंट नाइट, ऐसे वो कई रातों तक उस जाल को बुनती रहती है और उस जादुई शीशे में देखती रहती है। अ फ्यूनरल विद प्लूम्स एंड लाइट्स एंड म्यूजिक केम फ्रॉम कैमलोट, और कभी कभार उसको कैमलोट से म्यूजिक सुनाई देती, मतलब जब भी कोई उस रोड से गुजरता है तो वो लोगों को देखती रहती, चाहे वो कोई ऐसे नया लड़का जाता हो, कोई कभी लड़की जाती, कभी किसान जाते, कभी कोई वहां से नाइट जाता है, ऐसे सबको देखती रहती है। और व्हेन द मून वाज ओवरहेड, और जब कभी आधी रात होती है, ओवरहेड होता है मून। केम टू यंग लवर्स लेटली वेड, और जब कोई बाहर प्यार करने के लिए दूसरों का आते हैं, जब वो उन्हें देखती है शीशे में अपने। आई एम हाफ सिक ऑफ शैडोज शेयर द लेडी ऑफ शार्लोट, मीन्स हेयर द लेडी ऑल्सो वांट टू हैव अ काइंड ऑफ प्लेजर विद एनीवन व्हेन शी सीज द टू लवर्स आर मीटिंग in moonlight in the midnight. So here some critics considered that she was actually need in the sexual pleasure. In part third of the poem, a bow shot from her woven eaves, he rode between the barley sheaves. The sun came dazzling through the leaves and flamed upon the brazen greaves of bold Sir Lancelot. जब वो अपने शीशे देखती बाहर से कोई एक व्यक्ति गुजरते हुए जा रहा है, he rode between the barley sheaves, जो फसल है उसके बीचों से, the sun came dazzling through the leaves, सूरज की जो रोशनी है, जो किरणें हैं, वो पत्तियों से गुजर के आ रही हैं। एंड फ्लेम्ड अपॉन द ब्रेजन ग्रीव्स, चमक पड़ रही है, उस चमक से उन्होंने देखा है कि सर लैंसलेट जो राउंड टेबल का नाइट है, एक्चुअली टैनिशन है टेकन द थीम और द स्टोरी फ्रॉम द रोमांसेस ऑफ 13th century in which there are 12
round tables night, and in which there was one Sir Lancelot, a red cross knight for ever kneeled to a lady in his shield, जिसने अपनी शील्ड पहनी हुई है, जैसे वो जाते कपड़े पहन करके जो योद्धा होते जो नाइट होता है, दैट स्पार्कल्ड ऑन द इल फील्ड, जो एकदम से चमकते हुए जा रहा है, वहां से जो फसल है उगी हुई है, बेसाइड रिमोट शार्लोट, जो बिल्डिंग बनी हुई है जहाँ पे शार्लोट रहती है, द जेमी ब्रिडल ग्लिटर्ड फ्री लाइक टू सम ब्रांच स्टार बीसी, और हॉर्स पे बैठा हुआ है, उसमें जो ग्रिडल है, जो ब्रिडल है, जो घोड़े के मुंह में लगाम होती है जिसे उसने पकड़ रखा है, वो बिल्कुल चमक रही है, लाइक टू सम ब्रांच ऑफ स्टार बीसी, ऐसे लगता जैसे कि कोई लगाम, कोई तारों की लाइन जैसी चमकती हुई दिखाई दे, हंग इन द गोल्डन गैलेक्सी, जैसे सोने की कलर की गैलेक्सी हो, यानी गैलेक्सी व्हेन देयर आर thousands of or million of the stars that call the galaxy, the bridal bells rang merrily, उसमें से संगीत बजते हुए जा रहे हैं, मतलब कि जब घोड़ा चलता है उसकी आवाज आ रही है। ही रोड डाउन फ्रॉम द कैमलोट, जब वो कैमलोट से गुजरता हुआ जा रहा है, मतलब उस बिल्डिंग के पास से गुजर रहा है, एंड फ्रॉम हिज ब्लैजन बोल्डिक स्लंग अ माइटी सिल्वर बगल हंग, उसके पास में ही सिल्वर कलर के, जब भी कोई मीन्स व्हेन देयर इज एनीवन हुज नाइट हु बियर्स द ड्रेस, जिसमें बहुत सारे ऐसी सिंबल्स लगे होते हैं जो चमक रहे हैं, जैसे कोई आर्मी का अगर कप्तान है कोई ऐसा है जिसके डिफरेंट साइन है उसकी, जो उसने वर्दी पहनी हुई है, ऐसे ही नाइट ने जो सर लेंसलेट हैं उनकी वर्दी से डिफरेंट जो साइंस है वो चमक रहे हैं, अ माइटी सिल्वर बगल हंग एज ही रोड हिज आर्मर रंग, और उन्होंने जिन आर्मर्स को पहना हुआ है वो बचते हुए और चमकते हुए हैं, बट beside remote Charlotte, all in the blue unclouded weather, thick jeweled shone the saddle leather, जिस पे वो बैठे हुए हैं, जो घोड़े के ऊपर लीदर होती सैडल होती है जिसको पकड़ के बैठते हैं उस पर या चढ़ते हैं, वो कैसे ये खुले आसमान में, खुले नीले आसमान में चमक रही है, ज्वेल जैसे ज्वेलरी लगी है उस पर वो चमक रही है। द हेलमेट एंड द हेलमेट फीदर, उसने जो मुकुट पहना हुआ है उस पर फीदर लगे हुए हैं, बर्न लाइक ऑन बर्निंग फ्लैम टुगेदर, और ऐसे जो मुकुट पहना हुआ है वो और जो उसकी ड्रेस है और जो सैडल है वो सब कुछ भव्य है, दैट मीन्स समथिंग अ काइंड ऑफ मिस्टीरियस द ड्रेस सर लैंसलेट वियर एज ही रोड डाउन फ्रॉम कैमलोट, जैसे वो कैमलोट से होते हुए जा रहे हैं, एज ऑफन थ्रू द पर्पल नाइट बिलो द स्टारी क्लस्टर ब्राइट, धीरे धीरे शाम हो रही है, नाइट हो रही है, पर्पल नाइट, और जब वहां से गुजर रहे हैं जैसे कि बहुत जैसे घना सा जंगल हो, लेकिन उसमें भी एक चमक से निकलते जा रहे हैं, सम बियर्डेड मैच्योर फैलिंग लाइट मूव्स ओवर ग्रीन शालोट, और वहां पे कुछ जैसे रात होने लगती है तो कुछ कीट पतंगे होते हैं जो जुगनू बोलते हैं जिनको, जिनमें अपने आप नेचुरल लाइट होती है जो अपने आप जलते बुझते हैं, द meteors are there and they are spreading the brightness, his broad clear brow in sunlight glows on burnished hooves his war horse strode, और जैसे जैसे उसका युद्ध वाला घोड़ा आगे चलता जा रहा तो ऐसा लगता जैसे सनलाइट आ रही हो, ऐसे वो चमक रहा है, फ्रॉम अंडरनीथ हिज हेलमेट फ्लाउड हिज कूल ब्लैक कर्ल्स एज ऑन हर रोड, और जैसे जैसे वो आगे बढ़ता जा रहा है, एज ही रोड डाउन फ्रॉम कैमलोट, सारे फीचर्स उसके कैसे हैं, ही इज looking handsome from the bank from the river, नदी के किनारे से ही flashed into the crystal mirror, और ऐसे चमक आ रही है, मतलब नदी में भी पिक्चर आ रही है, उसके शीशे में सारी चीजें दिख रही हैं, जो भी डिस्क्रिप्शन है यहाँ पे, वॉट एवर द डिस्क्रिप्शन अबाउट और लैंडस्लेट इज गिवन हियर बाय द टैनिशन watching by the Charlotte from her mirror, the mysterious mirror, he flashed into the crystal mirror, जो उसके शीशे में चमक रहा है सब कुछ, टिर्रा लिर्रा सॉन्ग सर लैंसलेट, और लैंसलेट गाना गाते हुए जा रहा है, शी लेफ्ट द वेब शी लेफ्ट द लूम, उसने उस जो जादुई वेब को जो बुन रही थी उसको छोड़ दिया, शी लेफ्ट द लूम शी मेड 3 पेसेस थ्रू द रूम, अपने कमरे से 3 कदम निकल के आती है, शी शो द वाटर फ्लावर ब्लूम, उसने बहते हुए पानी को देखा, खिले हुए फूलों को देखा, लेडी ऑफ शार्लोट वो अपने कमरे से बाहर निकल के आती है जब वो नाइट को देखती है, शी शो द हेलमेट एंड द फ्लूम शी लुक डाउन टू कैमलोट, उसने कैमलोट से उतर करके नीचे देखा, ओल्ड फ्लू द वे फ्लाउटेड वाइट द मिरर क्रैक्ड फ्रॉम साइड टू साइड, और जैसे उसने अपनी आंखों से बाहर लैंसलेट को देखा जो जादुई शीशा था, दैट वाज क्रैक्ड दैट वाज ब्रोकन, द कर्स इज कम अपॉन मी क्राई द लेडी ऑफ शार्लोट, वो चिल्लाती है कि देखो अभिशाप दिखने लगा मुझ पे आ गया, यानी कि पहले से उसे पता था कि जब भी वो अपने आप देखेगी बाहर तो उसे अभिशाप लगेगा, यानी उसके साथ कुछ बुरा होगा। नाउ द पार्ट 4 इन विच टैनिशन डिस्क्राइब द कंडीशन
what happened with the lady of Charlotte? इन द स्टार्मी ईस्ट विंड स्ट्राइनिंग द पेल येलो वुड्स वर वेनिंग, जैसे वो बाहर निकलती है एक तूफान उठता है पूर्व दिशा की ओर से, पीली पत्तियां जो है वो स्ट्रगल कर रही हैं कहीं वो टूट ना जाए, क्योंकि जब भी हवा पेड़ में लगती है जो कमजोर पत्तियां हैं वो टूटती हैं, जो मजबूत हैं वो लगी रहती हैं, लेकिन स्ट्रगल सबको करना पड़ता है. सो इन स्टार्मी ईस्ट विंड द येलो लीव्स आर वेनिंग, they are struggling, the broad stream in its banks complaining, और जो नदी बह रही है पास में उसकी धार भी अलग हो रही है हवा लग. heavily the low sky running over toward Camelot, उस हवा से जो पानी उठा है वो ऐसे जा रहा है जैसे कैमलोट पे बारिश हो रही है हल्की सी, जो बिल्डिंग है कैमलोट. outside the isle a shallow water, वहां पे एक नाव खड़ी हुई है उसी नदी में. beside a willow left out below the carven stern she wrote, और उसके बाद उसने वहां पे एक लेटर सा लिख दिया है. A cloud white crown of pearl she dyed, all remained in snow white, और उसने a cloud white crown of pearl she dyed, उसने एक मुकुट सा पहना हुआ है जो मोतियों का बना हुआ व्हाइट कलर की, पूरी तरीके से ऐसे दिखता जैसे कि व्हाइट वर्फ है. That loosely flew her John inside, collapsed with the blinding diamond bright, उस पे बहुत सारे डायमंड जड़े हुए हैं, चमक रही है. हर वाइड आइज फिक्स्ड ऑन कैमलोट, और वो पीछे मुड़कर के कैमलोट को देखती है. दो शी स्क्वाली ईस्ट विंड कीनली, जब बहुत तेजी से पूर्व से हवा चल रही है. ब्लू विद फोल्डेड आर्म्स serenely by the water stood the queenly, वो एक रानी की तरह आकर के खड़ी होती है उस नदी किनारे. the lady of Charlotte with a steady stony glance, जब वो वहां खड़ी होकर के देखती है उन चमकती हुई चीजों को, स्टोनी ग्लांस जो पत्थर है वो चमक रहे हैं वहां पे. like some bold sneer in France, beholding all his own mischance, mute with a glassy countenance, उसे दिख रहा है beholding all his mischance, अब वो अपने दुर्भाग्य को देख रही है. mute silent है बिल्कुल चुपचाप, with a glassy countenance she looked down to Camelot, वो अगेन फिर से कैमलोट को देखती है, उस बिल्डिंग को देखती है. it was closing of the day, शाम हो रही है जैसे दिन अस्त होने वाला. she loosed the chain, she down she lay, द ब्रॉड स्ट्रीम बोर हर फोर अबे, जो नाव बैठी है और जो धाराएं हैं नदी की वो उसको दूर लेकर के जा रही हैं. द लेडी ऑफ Charlotte एज वेन टू सेलर्स वाइल दे रोम, जो वहां पे सेलर्स हैं या जो लोग वहां से निकल रहे हैं. बाय क्रीक्स एंड आउटफॉल्स फार फ्रॉम होम, राइजिंग एंड ड्रॉपिंग विद द फोम, ऐसे हुए बहती हुई फोम में नदी और धाराओं में जा रही है. फ्रॉम डाइंग स्वाइन्स वाइल्ड वार्बलिंग कम्स ब्लाउन शोवर्ड, सो द Camelot is still as boated wound along the willow hills and fields among, they hear her chanting her death song. The lady of Charlotte in the stranger, she is sitting in a boat, the blown shoreward, धीरे धीरे नीचे की तरफ बहती जा रही है. So the Camelot still is boated, अभी तक वो कैमलोट की बोट में बैठी हुई है. But along the willow hills, और वो उन जो विलो के ट्रीज खड़े हुए किनारे किनारे पहाड़ियां हैं उनसे होते हुए मैदानों की तरफ जा रही है. दे हियर्ड, जो लोग वहां से निकल रहे हैं, जो किसान हैं, जो राहगीर हैं, और हर चैंटिंग हर डेथ सॉन्ग, वो सब उसके डेथ सॉन्ग को सुनते जा रहे हैं जिस गाने को वो गा रही है. द सॉन्ग शी सिंगिंग लिसनिंग बाय ऑल द क्राउड्स व्हिच पासिंग फ्रॉम दैट रोड अलोंग रॉन करोल मूनफुल होली सी चैंटेड लाउडली, और वो ऐसे दुख भरे गीत को बड़ी तेज से गाते हुए जाती है. चैंटेड लाउडली, धीरे धीरे उसकी आवाज धीरे होती चली जाती है. टिल हर आइज वर डार्क एंड होली, उसकी आंखें जैसे जैसे काली पड़ती जाती हैं. एंड हर स्मूथ फेस शार्पन स्लोली, उसका चमकता हुआ चेहरा धीरे धीरे डिम होने लगता है. टर्न टू टॉवर्ड कैमलोट फॉर एर शी रीच्ड अपॉन द टाइड, और ऐसे वो लहरों में बह जाती है. द फर्स्ट हाउस बाय द वाटर साइड, जो पहला घर है वहां पे वाटर साइड में बना हुआ है. सिंगिंग इन हर सॉन्ग शी डाइड, और ऐसे गाते हुए उसकी डेथ हो जाती है. द लेडी ऑफ Charlotte, मतलब शार्लोट जो लेडी है. अंडर टावर एंड बालकनी बाय गार्डन वॉल एंड गैलरी, जो वहां पे बालकनी थी घर की, जो टावर था, जो गार्डन है, बगीचे हैं जो उसमें बने हुए, और जो गैलरी है. अ फेल कॉप सी फ्लोटेड बाय, वो पीली पड़ चुकी है, बहती जा रही है. डेड कर्ल्ड बिटवीन द हाउस हाई, उस ऊंची बिल्डिंग में. डेड इनटू टावर्ड कैमलोट, कि उस कैमलोट के टावर में वो डेथ हो चुकी है उसके. नाइट एंड बर्गर्स लॉर्ड एंड डेम, जो गुजरते हुए नाइट्स हैं, जो लोग जा रहे थे वहां से, वो सब आते हैं. टू द प्लैंकेड वॉरफेज केम बिलो द स्टैंड दे रीड हर नेम, जब वो बैठी थी बोट में तब उसने अपना नाम लिखा द लेडी ऑफ Charlotte. और जब वो लोग वहां पे आते हैं, जो लैंसलेट हैं, जो उसके साथ लोग हैं, जब वो पढ़ते हैं कि ये कौन है, तो उस पर लिखा होता है द लेडी ऑफ Charlotte. They crossed themselves the stars,
दे प्लेस्ड नाइट मिनिस्ट्रल अबाउट स्क्वायर एंड गेस्ट, उसके साथ सारे हैं। जब वो चाहते हैं आगे बढ़ते हैं, नाइट है, मिनिस्ट्रल है, बोट है, स्क्वायर है, गेस्ट है। दे ले अ पार्चमेंट ऑन हर ब्रेस्ट, दे पजल्ड मोर देन ऑल द रेस्ट, वो परेशान होते उस चीज को देख के। दे विल फ्रीड विट्स एट कैमलोट, दिस वेब वाज वोवन क्यूरियसली, जब उस वेब को देखते हैं जो बहुत ही क्यूरियसली बुना गया था। द चार्म इज ब्रोकन अटरली, ड्रॉ नियर एंड फियर नॉट, दिस इज आई द लेडी ऑफ शार्लोट। लिखा हुआ कि मैं लेडी ऑफ शार्लोट हूँ। और जो भी उसने चीजें वहां पे ड्रॉ की थी, जो वेब उसने ड्रॉ किया था उस कैसल में, जो बिना डर के किया था उसने, और उसने बाद में लिख दिया था वहां पे कि आई एम द लेडी ऑफ शार्लोट। सो गाइस, दिस वाज द poem in 19 stanza in 4 parts. Thank you for the watching the video. If you like the video, share and subscribe.